हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल। आपके चैनल में आपका स्वागत है। क्योंकि यह चैनल मैंने आप लोगों के लिए ही बनाया है और आपको फ़ायदा हो, यही मेरा एम है। यदि आपको खर्राटे आते हैं, थायराइड है, तो आपको घर पे ही कैसे छुटकारा पा सकते हैं। तो पहला तो आपको कपालभाति, अनुलोम विलोम और उज्जाई, वह तो आप जानते ही हैं। कपालभाति, हमारे को ऐसे सीधा बैठना है, घुटनों पे पैर रखना और अपनी सांस जो झटके के साथ अपनी सांसें छोड़ देनी है ऐसे, ये कपालभाति होता है। दूसरा अनुलोम विलोम, सभी लोग जानते हैं, राइट से ले लेफ्ट से छोड़े, तो अनुलोम विलोम करें। आपको 10 से 15 मिनट यह करना है। उज्जाई, ऐसे उज्जाई आप नेट पे देख ले, क्योंकि अभी मैं यहाँ पे नहीं बता सकती हूँ इतना सारा। तो आप यह तीनों प्राणायाम करें, इससे आपका थायराइड भी ठीक होगा और आपके खर्राटे जो स्नोरिंग आप करते हैं और पास वाला सो भी नहीं सकता है, तो यह ठीक हो जाता है। क्योंकि खर्राटा एक ऐसी चीज़ है, वह अच्छी नींद की निशानी नहीं है। क्योंकि हमारे को उससे हमारे को तो प्रॉब्लम होती ही है, साथ में जो हमारे साथ जो रहता है खर्राटे भरते हुए, उसको भी प्रॉब्लम होती है। अब कई बार तो जैसे फॉरेन में तो उससे डिवोर्स भी ले लेते हैं, लेकिन हमारे इंडिया में ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप आराम से खर्राटे लें, हम आराम से इधर सोएंगे, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो खर्राटा, लेकिन खर्राटा लेना, जो आदमी खर्राटा लेता है खुद, उसके लिए भी अच्छा नहीं होता है। क्योंकि उसको भी मानसिक हेल्थ उसकी अच्छी नहीं रहती है। तो यदि आपको खर्राटे आते हैं तो आप क्या करें। आपको यदि खर्राटे आते हैं तो आप ये अंगूठे के यहाँ पर जो है ये पॉइंट, आपको यह दबा लेना है। यदि आपको थायराइड है तो भी ये दबाना है और ऐसे दबा के देखें। जहाँ पर भी आपको पेन हो उस जगह पे ऐसे दबा के और छोड़े, दबा के और छोड़े। इस प्रकार से आपको 15 से 20 बार करना है। और कहाँ पर भी कर लें आप, सुबह कर लें, दोपहर में कर लें, शाम को कर लें, तो इससे आपकी जो खर्राटे की बीमारी है वह एकदम ठीक हो जाएगी। अब एक मैं आपको आयुर्वेदिक दवा भी बता देती हूँ, ताकि आपको पूरा विश्वास बैठ जाएगा कि ये खर्राटे ठीक हो जाएंगे मेरे। क्योंकि जब तक हम अंदर कुछ खा नहीं लेते, लगा नहीं लेते, तब तक हमारे को विश्वास नहीं होता है कि हम ठीक हो जाएंगे। वैसे तो कपालभाति और ये प्राणायाम जो करते हैं उससे वही एक बहुत है। इसके बाद में आप प्रेशर पॉइंट्स दबाएंगे तो यह भी बहुत अच्छा है। अब थर्ड में आपको इसके साथ दवा बता देती हूँ। दवा जो त्रिकटु चूर्ण कोई भी कंपनी का आता है, आप पतंजलि का, बाबा रामदेव की अच्छा मिलता है, तो आप वह भी ले लें, और कोई कंपनी का ले लें, वैद्यनाथ है, जो भी है, आपको जो भी पसंद हो तो वह आप ले लें। और उसको आधा आधा ग्राम सुबह और शाम शहद में आप उसको मिलाएं और उसको आप लेना शुरू कर दें, तो आपको खर्राटे आना एकदम बंद हो जाएंगे। अच्छा, खर्राटे यदि आपको आते हैं तो रात को आप जब आप सोते हैं तो अपना मन और मस्तिष्क एकदम अच्छा रखें। रात को फ्रेश हो जाएं, यूरिन वगैरह चले जाएं, थोड़ा सा पानी पिएं और फिर मस्त आराम की नींद सोएं, तो आपको खर्राटे आना, और लेफ़्ट करवट सोएं, तो आपको खर्राटे आना एकदम बंद हो जाएंगे। आप ज़रूर करके देखें और आपको फ़ायदा मिले तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर लिखें। वीडियो को आप अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू वेरी मच।